क्या तुमने कभी क्लास में अपनी क्रश के सामने अपनी चीख रोकी है? भाई ये गलती अब कभी मत करना, क्योंकि चीख की स्पीड होती है 160 किलोमीटर पर आवर। मतलब एक बुलेट ट्रेन तुम्हारी नाक से निकल रही होती है और तुम उसे रोक रहे होते हो। और अगर तुमने चीख रोक ली तो क्या होगा? कान के पर्दे फट सकते हैं, आंखें लाल होकर फूल सकती है और गले में भी डैमेज आ सकता है। मतलब सिर्फ 1 सेकंड के दिखावे के चक्कर में अंदर का पूरा सिस्टम हिल जाता है। तो अगली बार बिंदास चीख मारो। इज्जत बाद में बचा लेना, पहले सेहत बचाओ। चीख रोक के हॉस्पिटल जाओगे या सब्सक्राइब करके स्मार्ट बनोगे?